नमस्ते। आज हम बात करेंगे स्नोरिंग यानी कि खर्राटे की। ये क्यों आते हैं, इसके क्या कारण है, इसके क्या सिम्टम्स है, बहुत ही शॉर्ट में। तो खर्राटे आने के दो सबसे बड़े कारण हैं। एक है आपकी बॉडी का थकना, आप बॉडी से इतना काम ले रहे हैं उसके बाद भी उसे रेस्ट नहीं दे रहे हैं। दूसरा है थ्रोट यानी आपकी गले का फेट बढ़ना, आप मोटे हो रहे हैं। तो करना क्या है, तो कुछ नहीं करना है, आपको कुछ प्राणायाम करना है, जैसे भस्त्रिका प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम, और कुछ साउंड्स पे ध्यान है। कुछ साउंड्स पे ध्यान देना है आपको, जैसे और इस प्रकार से मसाज करना है। और रात को सोते वक्त आपको भौरे का गुंजन या ओम की आवाज निकलना है 5 से 10 मिनट, इस प्रकार से। इस प्रकार से आपका 1 वीक में, 1 सप्ताह के अंदर आपके खर्राटे बंद हो जाएंगे। हेल्थ की दस्तक आपकी घर तक।